Shana, it's a pleasure to see you here again and again, and I really love to read your comments. आप सबका मेरे चैनल पे बहुत बहुत वेलकम है. आज की जो वीडियो है इट्स ऑल अबाउट माय लेटेस्ट हॉल ऑल द प्रोडक्ट्स व्हिच आई बॉट फ्रॉम नाइका. As promised, this is part 2 of my recent haul from Nykaa. And again, I am telling you, it's not at all a sponsored video. ये video Nykaa या किसी भी product ने sponsor नहीं किया है. कई boxes का तो यही समझ नहीं आता कि आपको open कहाँ से करना है. मैं तो हर side I just use my scissor. Finally, I think मुझे एक जगह मिल गई है जहाँ से ये open होगा. First product which is in this box is this hair mask. This hair mask, it's a Schwarzkopf mask, treatment for mature and fragile hair mask. This is another language, actually I don't have to read it. Q10 plus time restore. And I bought the same shampoo actually. Its cost price is 1030 INR. And quantity is 200 ml. Packaging date is December 2020. As I told you. But yeah, it's best before December 2023. Obviously, तब तक तो ये finish हो ही जाना है. This is a really good hair mask, especially if you have chemically treated, rebonded, straightened, colored hair. ये actual में damage repair करता है और hair को थोड़ा soft कर देता है. It was recommended by my hairdresser, जिन्होंने भी ये hair color treatment किया था. तो उन्होंने ही ये recommend किया था. The next product which is here is, I was super excited to actually receive this product, and I'm actually equally excited to try this one. It's Elf Poreless Putty Primer Universal Sheer. मुझे ये ऑफर में मिला buy one get one with hydrating squalane. मेरी सिस्टर ने इस प्राइमर के बहुत अमेजिंग रिव्यूज पढ़े, एंड शी इज़ वेरी She's like knowledge ka dabba when it comes to beauty and skincare and makeup products. So this was suggested by my sister that let's buy it and try this one. Because there are people who compare this product with Benefit Pore Freshener, which is a very good product, and a Tatcha primer. I don't remember the exact name, but people compare this one with that. और आप इसका कॉस्ट प्राइस देखोगे तो उनके आगे एक्चुअल में कुछ नहीं है. I don't know how to pronounce it. It's Elf or ELF, whatever it is. It's a very good one. And its cost price is 750. Manufacturing date is August 2021. But expiry date is July 2024. तब तक तो ये कहाँ बचेगा ये सारा मेरे फेस पे और मेरी सिस्टर के फेस पे लगे फिनिश हो जाएगा. सो आई बॉट दिस वेन कॉज होता क्या वैन यू आर गोइंग डेली समवेयर. यूजली आई प्रेफर टू यूज बेनिफिट पो फैशनल और मैक प्रेप प्लस प्राइम फिक्स प्लस. But I would love to use and try it on myself कि इसके कैसे रिजल्ट रहते हैं, स्पेशली ऑन समर वेन आई हैव ऑयली स्किन. और इट्स नॉट कि मैं ए सी में ही हूँ. इफ़ आई एम गोइंग ऑन अ बुकिंग तो आप कैब से उतरते हो, आप अंदर जाते हो, हर तरह का वेदर होता है. तो आई वॉन्ट टू सी कि ये किस किस वेदर में कितना सर्वाइव कर सकता है मेरे फेस पे. ओनली आफ्टर यूजिंग इट फॉर लाइक 2-3 months आई विल बी शेयरिंग द रिव्यू विद ऑल ऑफ यू. I will be using it and I will also give it to my sister so that मुझे मिक्स ओपिनियन मिल जाए. मैं ये प्रोडक्ट ये हर प्रोडक्ट के साथ करती हूँ ऑलमोस्ट. अगर मैं कोई नया प्रोडक्ट बाय कर रही हूँ तो किसी क्लाइंट पे भी यूज़ करने से पहले आई प्रेफर कि मैं वो अपने ऊपर यूज़ करके देखूँ रिजल्ट कैसे हैं, कोई इरीटेशन तो नहीं है. और आई आस्क माई सिस्टर टू यूज इट. ये मुझे ऑफर में मिला. इट्स कॉस्ट प्राइस इज INR 750 और इस पे इस ब्रांड पे ऑफर चल रहा था बाय वन गेट वन का. सो आई हैव टू ऑफ दीज. मे बी वो दूसरे बॉक्स में होगा. लेट्स अनबॉक्स दैट टू. इसका वैसे टेक्सचर बहुत अमेजिंग लग रहा है. मुझे लगता है मुझे शायद दूसरे साइड से ओपन करना चाहिए.
finally it's in my hands. I like the cute jar packaging. It's really cute. Hygienically, I prefer tube packagings over jar packagings, but having glass jars is always a big yes rather than having those plastic tubes. Yes, this is how the product looks. I will be sharing the review very soon. अभी हम खोलेंगे ये सबसे बड़ा बॉक्स. इसको मैं अपनी लैप पे नहीं रखने वाली इस बार. आई विल अनबॉक्स इट हियर ओनली. एक्चुअली अगर आपको मेरी आईज आज की वीडियो में थोड़ी स्वेल लग रही हूँ तो इट्स कॉज कल मेरी कजन की एंगेजमेंट थी जो कि दिल्ली से काफ़ी दूर थी. स्टे इन दिल्ली इफ यू डोंट नो. और हम लोग वापस आए रात को बहुत लेट. वैसे तो यूजुअली आई वॉक टिल लेट, पर ट्रैवल करना इज़ एक्चुअली टायरिंग. वो बहुत फन इवेंट था. हम सब लोगों से मिले, रिलेटिव्स, कजन्स, एवरीबडी. मुझे बहुत मज़ा आया. आई फील एक्चुअली ब्लेस्ड कि मैंने डिसाइड किया मैं इंडिया वापस आ गई. इट्स रियली गुड कि आप ऐसे इवेंट्स अटेंड करते हैं, अपने कजन्स वगैरह की वेडिंग्स अटेंड करते हैं. स्पेशली व्हेन यू डू समवन यू आर एटलीस्ट हियर. आप वहाँ पे बैठ के ये नहीं सोचते कि मैं कब जाऊँगा और आई एम मिसिंग ऑन एवरीथिंग, एक्चुअली मिसिंग ऑन लाइफ. आई हैव नो रिग्रेट्स एट ऑल. इट वॉज वेरी फन लास्ट नाइट व्हेन आई मेट एवरीवन. द होल इवेंट इसीलिए, दैट्स द ओनली रीज़न कि मेरी आईज आज थोड़ी स्वेल है. हालांकि आई डिडंट गेट अप इन द मॉर्निंग. बहुत जल्दी मैं नहीं उठी थी. सो क्वाइट द टास्क टू अनबॉक्स. सो आई एक्चुअली लाइक दिस काइंड ऑफ पैकेजिंग. एक्चुअली गुड कि आपके प्रोडक्ट सेफ होते हैं. दे यूज ईदर बबल रैप्स और पेपर्स लाइक दिस टू कीप योर प्रोडक्ट सेफ. आई विल बी ऑनेस्ट, आज के हॉल में, आज के नायका हॉल में, अनबॉक्सिंग में देर आर नॉट टू मैनी ऑफ द मेकअप प्रोडक्ट्स. बिकॉज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, अपनी वीडियोज़ में बताती हूँ, आई डू मोस्ट ऑफ माई कॉस्मेटिक्स शॉपिंग फ्रॉम USA. और इसलिए दिस इज़ द बिगेस्ट रीज़न कि मैं नायका से बहुत ज़्यादा मेकअप का भी परचेज नहीं करती हूँ. अनटिल अनलेस इट्स अर्जेंट. तो इसलिए मेरे हेयर केयर प्रोडक्ट्स, बॉडी केयर प्रोडक्ट्स, उस तरह के प्रोडक्ट्स ज़्यादा होंगे इसमें और थोड़े बहुत स्किन केयर. मेकअप के बहुत कम प्रोडक्ट्स होते हैं. सो दिस इज़ द फर्स्ट प्रोडक्ट. ये वही एल्फ का पुट्टी प्राइमर है, बट इसका ये कुछ डिफरेंट है उससे. ऑब्वियसली मैं बाय वन गेट वन में सेम प्रोडक्ट क्यों लेती, आई एम नॉट श्योर क्या डिफरेंस था. मैं इसको एक बार ओपन कर लेती हूँ फिर पता चलेगा. This one is matte putty primer universal sheer. Its color is white as you can see. I'm not sure dono mein difference kya hai. Poreless. Okay, this one is poreless putty primer and this one is matte putty primer. Meri sister video dekh rahi hogi to she would be like itna bhi nahi pata tere ko ki difference kya hai. Come on. This is a difference. Maine ye product kabhi use hi nahi kiya. I have no knowledge about this one na. तो ये वाइट में है और ये जैसा हमने देखा था थोड़ा स्किन टोन था. और इसका प्रोडक्ट का जो कलर था इट वॉज सिमिलर टू द पैकेजिंग. इसका जो कलर है इट सिमिलर टू दिस पैकेजिंग. तो ये दिस आई गॉट एंड बाय वन गेट वन. द कॉस्ट प्राइस ऑफ बोथ इज 750. तो मैंने एक लिया एंड आई गॉट द वन एंड द वन. चलो नेक्स्ट प्रोडक्ट देखते हैं व्हाट्स इन देयर. इट्स माय ऑल टाइम फेवरेट. आई स्वेयर बाय दिस प्रोडक्ट. मतलब मैं सपने में भी नहीं सोच सकती टू ट्राई अनदर क्लींजर और एनी थिंग. आई शुड बी लाइक मैं सपने में भी नहीं सोच सकती टू ट्राई अनदर क्लींजर और फेस वॉश. ये प्रोडक्ट से मेरा इंट्रोडक्शन हुआ था काफ़ी सालों पहले व्हेन आई यूज टू गेट टू मच ऑफ एक्ने. अगर आप देखोगे, अगर आप मुझसे रियल लाइफ में मिलो, यू विल सी आई हैव सम पोर्स और पिट्स जो एक्ने स्कार्स होते हैं. थैंकफुली आई डोंट हैव एक्ने एनीमोर बिकॉज ऑफ दिस ओनली. मैंने कितने डर्मेटोलॉजिस्ट को दिखाया, क्या क्या ऑप्टन ट्राई किए थे उस टाइम पे. आई हैड नो नॉलेज अबाउट मेकअप एंड ब्यूटी एंड एनीथिंग लाइक दैट.
मुझे बस था, माई एम वॉज गेटिंग अ गवर्नमेंट जॉब, विच थैंकफुली आई गॉट जॉब एज अ टीचर इन अ गवर्नमेंट स्कूल. बिफोर दैट आई यूज टू वर्क इन IBM ओनली एज अ जर्मन लैंग्वेज प्रैक्टिशनर. खैर मुझे लगता है ये वीडियो किसी और राह पे जा रही है. लेट्स कम बैक टू द रिव्यू. तो दिस वॉज द प्रोडक्ट जिससे एक्चुअली मेरे एक्ने ब्रेकआउट बंद हो गए थे, मुझे एक्ने नहीं आते आज तक भी. बीच में आई गॉट अ वेरी गुड क्लींजर फ्रॉम अ वेरी गुड ब्रांड, तो मैंने सोचा कि चलो ट्राई करते हैं. एंड जस्ट आफ्टर 5-6 डेज मुझे एक दो पिम्पल्स आ गए थे इसमें. आई गॉट स्केयर्ड, अरे फिर से ना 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 ना, मैंने इसे फिर से उठाया एंड स्टार्ट यूजिंग इट एंड आई जस्ट लव इट. इसने मुझे फिर से बचा लिया, वो दो पिम्पल्स गायब हो गए एंड हमारा बहुत अच्छा बॉन्डिंग. दिस इज सिटोफिल ऑयली स्किन क्लींजर, पर अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो दे हैव अनदर क्लींजर टू, जेंटल स्किन क्लींजर. पर इफ यू हैव ऑयली एक्ने प्रोन स्किन, काइंडली आप इसको परचेज कर सकते हैं. एंड सीरियसली व्हेन इट कम्स टू दिस प्रोडक्ट ऑफर है नहीं है, इट डजंट मैटर एट ऑल. लेना है तो लेना ही है, बस लेना ही है. यू विल गेट इट ईजिली ऑन योर केमिस्ट ऑल्सो, बिकॉज आई थिंक इट्स अ मेडिकेटेड वन, बट एन अमेजिंग वन. इट्स कॉस्ट प्राइस इज 500. Actually very genuine for what it gives, I will say. Next product I have here is, it's a big one. Can you guess the brand? It's by Lux. It's a body wash actually. I prefer using body wash over soaps. और इस पर डिस्काउंट चल रहा है. Honestly, इस पर डिस्काउंट था तो I thought कि चलो इस बार Lux का body wash try करते हैं. Currently the one I am using is the Pure Scents. This is the bottle which I got, Lux Body Wash Soft Skin French Rose and Almond Oil. I love rose fragrance in body washes. It's 100% recyclable bottle, which I like it. Cost price is 350. So it's quite a good deal for 350. क्वान्टिटी इज 750 ml. ऑब्वियसली कि मुझे कुछ ऑफर में मिला विच आई डोंट रिमेंबर, बहुत ज़्यादा तो नहीं हुआ, क्योंकि 350 में वो आपको 750 ml दे रहे हैं, इससे ज़्यादा तो वो आपको क्या ही देंगे. आई लाइक द कलर, आई लाइक द पैकेजिंग, रोज एरोमा, लाइक इट. द नेक्स्ट प्रोडक्ट इट्स अगेन Lux बॉडी वॉश. बॉडी वॉश तो ऐसे है ना, यू कीप नीडिंग इट. ऐसा नहीं है अभी चाहिए अभी नहीं चाहिए, अभी ज़रूरत है. फिनिश होता है तो आपको नेक्स्ट बॉटल चाहिए. इट्स नॉट कि मैं दोनों यूज़ करूँगी, मैंने अलग अलग फ्रेग्रेंस वाले लिए हैं, बिकॉज आई एम गोइंग टू गिव वन टू माई सिस्टर एक्चुअली. वन इज़ फॉर हर, वन इज़ फॉर मी, और फिर हम लोग एक्सचेंज कर लेंगे. अगर हमें फ्रेग्रेंस पसंद नहीं आई तो, पसंद आई तो भी वी माइट एक्सचेंज इट लेटर. तो दिस वन इज Lux बॉडी वॉश फ्रेग्रेंस. दिस वन इज Lux बॉडी वॉश फ्रेग्रेंस स्किन ब्लैक ऑर्किड सेंट एंड जेनिफर ऑयल. कलर इज पर्पल. फर्स्ट प्राइस इज 330 एंड द क्वान्टिटी सेम 750 ml. यू कैन हैव आइडिया ऑफ द कंसिस्टेंसी. आई थिंक इट्स नॉट टू थिक एक्चुअली, क्योंकि कई बॉडी वॉश होते हैं वो थोड़े थिक होते हैं और वो ज़्यादा टाइम तक चलते हैं ऑब्वियसली, बिकॉज वो थिक हैं तो आप बहुत ज़्यादा क्वान्टिटी यू डोंट नीड है. बाकी मैं कुछ कह नहीं सकती. इट्स फॉर द फर्स्ट टाइम आई एम यूजिंग अ Lux बॉडी वॉश. दिस इज हाउ इट लुक्स. नेक्स्ट प्रोडक्ट विच इज इन दस, इट्स अ शैम्पू बॉटल. The same brand which I showed you, this का face mask था, Schwarzkopf. Let me open it with the scissor. This is the bottle. It's Schwarzkopf Q10 Plus Time Restore Micellar Shampoo for mature and fragile hair. ये सेम मास्क है जो मैंने ऑर्डर किया, जिसके साथ मुझे वो छोटा सा सैंपल मिला है फॉर रिपेयर समथिंग, आई डोंट रिमेंबर.
its cost price is actually 1750. The quantity is 1 liter, I guess. The quantity is 1 liter. मैंने जो इससे पहले यूज़ किया था, इट वॉज जस्ट 200 or 250 ml, और वो मुझे मिला था 850 का. सो इट्स एक्चुअली गुड बार्गेन. 1 लीटर की बॉटल मुझे मिल गई. दैट टाइम इट वॉज नॉट अवेलेबल, पर मैंने अपने हेयर बस कलर करवाए थे, तो आई कुडंट ट्रस्ट ऑन एनी अदर ब्रांड. मुझे वो लेना ही था. इट वॉज क्वाइट एक्सपेंसिव, बट आई एम नॉट गेटिंग इट. इन्होंने अपनी लाइक प्रोडक्ट्स का प्राइस कैसे डिसाइड किया? 250 ml इज फॉर 900 एंड 1 लीटर इज फॉर 1750. इस पर मुझे थोड़ा सा डिस्काउंट मिला, क्योंकि और इनके प्रोडक्ट्स पे बहुत ज़्यादा डिस्काउंट अगेन नहीं आता है, क्योंकि वैसे इनकी बहुत सेल है, तो दे डोंट नीड के वो ज़्यादा डिस्काउंट देके अट्रैक्ट करें. आपको यूजुअली आपके लोकल मार्केट के ब्यूटी स्टोर पे जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो प्रमोट करते हैं कि मैम ये मार्केट में आए, ले लो बहुत अच्छा है, ये ले लो बहुत अच्छा. उस पर होता है कि उनको कमीशन ज़्यादा मिलते हैं, दैट्स व्हाई दे प्रमोट दोज प्रोडक्ट्स. तो और इन्फ्लुएंसर्स को जो प्रोडक्ट्स मिलते हैं अगेन वो फ्री में मिलते हैं. बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स को, आई एम नॉट सेइंग सबको, तो जस्ट डोंट ट्रस्ट ब्लाइंडली कि अरे इन्होंने ये प्रोडक्ट रिकमेंड किया है तो बहुत ही अच्छा होगा. अरे मार्केट वाले अंकल ने बोला ये प्रोडक्ट लेना चाहिए, इट मस्ट बी वेरी गुड. ऐसा नहीं होता. दिस इज़ वॉट आई टेल टू माई ब्राइड्स, व्हेनेवर यू आर बाइंग अ प्रोडक्ट, बी स्मार्ट इनफ टू एनालाइज एवरीथिंग एंड ऑल द इन्ग्रीडियंट्स. ऐसे ही आपको वो सस्ता तो मिल जाता है, इट्स लाइक वेस्टेज ऑफ मनी, क्योंकि वो आपको वो रिजल्ट देगा ही नहीं जो एक अच्छा प्रोडक्ट देगा, द गुड क्वालिटी. सेम इज विद मेकअप अगेन, आपको सस्ता तो बहुत जगह मिल जाता है बट रिजल्ट्स आर नॉट सेम. वही स्किन केयर और ब्यूटी ब्रांड्स में तो आपको सस्ते मिल जाते हैं, शैम्पूज भी आपको बहुत ईजीली बहुत रीजनेबल प्राइस वाले मिल जाएंगे, स्किन केयर प्रोडक्ट्स, सीरम्स, मार्केट भरी पड़ी है प्रोडक्ट्स से, पर कोई फ़ायदा नहीं है उनका, क्योंकि वो कुछ करते नहीं, कोई इम्प्रूवमेंट नहीं लाते आपके स्किन में, आपके टेक्सचर में, अपने थे. खैर, लेट्स कम बैक टू द रिव्यू ऑफ द प्रोडक्ट. आई रियली लाइक दिस वन, आई एम करंटली यूजिंग दिस वन. आई हैव वॉश्ड माई शैम्पू द सेम हेयर एंड आई हैव वॉश्ड माई हेयर विद द सेम शैम्पू, नॉट दिस वन, पर सेम शैम्पू की जो दूसरी बॉटल विच आई ऑलरेडी हैव आई वॉश्ड विद दैट. आई लाइक दैट, तभी मैंने ये 1 लीटर वाला पैक बाय किया. आई थिंक दिस वॉज ऑल अबाउट द हॉल. मी चेक इफ देर इज एनी प्रोडक्ट लेफ्ट. ये दिस वन इज अ नेल पेंट विच इज बाय फेसेस कैनेडा स्प्लैश. इट्स वेरी वेरी प्रिटी कलर. आपने मेरी कुछ वीडियोज में देखा होगा on my fingers for bottle finish ho gayi thi, that's why I had to buy a new one. The shade is midnight 140. It's a very very pretty shade actually. If you can judge it with the color, ya aapko Nykaa pe iske swatches bhi mil jayenge. This is really nice color. So this was all about today's video, my haul, whatever I bought from Nykaa sale. I hope you liked it. इन प्रोडक्ट्स में वॉज द एनी प्रोडक्ट विच यू आर यूजिंग करेंटली और आपके माइंड में था कि हाँ आई शुड ट्राई दैट, मैंने उसके बारे में सुना है, वॉज देर एनी सच प्रोडक्ट? इफ येस दैन डू लेट मी नो इन द कमेंट्स. आई वुड लव टू नो मोर अबाउट यू, योर चॉइस, फ्रेंड्स. प्लीज लेट मी नो इन द कमेंट्स अगर आप इनमें से कोई प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं या परचेज करने वाले हैं, और इट्स इन योर विश लिस्ट और इन योर कार्ट ऑलरेडी. और अगर आपके कार्ट में कुछ प्रोडक्ट्स पड़े हैं तो आई विल रिकमेंड कि आप एक बार जाके उनके प्राइजेस चेक कर लें. दीज आर अवेलेबल ऑन गुड डिस्काउंट ऑन Nykaa. जस्ट बाय इट, सेव योर मनी. आई होप यू रियली लाइक एंड एंजॉयड माई फर्स्ट हॉल वीडियो. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग इट. और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी या कोई भी सिंगल प्रोडक्ट अच्छा लगा या वीडियो का कोई भी पार्ट अच्छा लगा, प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल. और नीचे जो नोटिफिकेशन बेल है, प्लीज़ रिंग द नोटिफिकेशन बेल. और अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल. इट मीन्स अ लॉट, योर लव मीन्स अ लॉट, योर कॉमेंट्स एंड लाइक्स मीन अ लॉट टू मी. थैंक यू सो सो वेरी मच. इट फील्स सो गुड एंड ब्लेस्ड दैट thankfully I have very loving people around me, beautiful souls, and I just love
the good vibes, when people reflect good vibes. I just love it. Thank you so much, everyone. और अगर आप इंस्टाग्राम पे हैं, इफ़ यू फॉलो मी देयर, थैंक यू सो मच. आई वुड लव इफ यू विल फॉलो मी देयर टू. आई विल ऑल्सो फॉलो यू बैक, जस्ट ड्रॉप अ DM सो दैट आई नो हु आर यू एंड आई विल गिव यू फॉलो बैक फॉर श्योर. थैंक यू सो मच लवली पीपल. स्टे ब्लेस्ड, स्टे सेफ, कीप वाइब्रेटिंग गुड वाइब्स. लव यू ऑल. मेरी काफ़ी वीडियोज से यू आर नॉट गेटिंग टू मीट सहर माई नी, सो टूडे शी इज हियर. शी जस्ट केम बैक फ्रॉम हर ट्यूशन एक्चुअली. माई क्यूटी पाई. जब मैं इसको मना करती हूँ मेरी वीडियो में मत आ, तो शी ऑलवेज कम्स. वो पीछे से झांकती रहते कहीं से भी, शी विल कम. अभी मैं बोल रही हूँ जिस कम ही, तो ये भाग खा रही है आगे ये फॉर्म में. बाय.